हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज का विषय है पुराना से पुराना खांसी, पुराना से पुराना जो है नज़ला, सर्दी, जुकाम, एलर्जी को कैसे ठीक करें। गले में खराश रहता है हमें, है ना, हमेशा किसी को गले में खराश रहता है। थोड़ा सा धूल, है ना, धूल धक्कड़ में अगर गए, किसी चीज़ को अगर कुछ खा लिए उल्टा सीधा, तो सर्दी लग जाता है। हमेशा नज़ला जो है रहता है, एलर्जी रहता है, नाक में पानी रहता है, नाक से पानी निकलता रहता है, गले में खराश रहता है, आवाज़ जो है मोटा रहता है। आपके गले का जो आवाज़ है वो मोटा रहता है, उसको बिल्कुल पतला कर देगा। बहुत बढ़िया, जैसे आप चाहते हैं वैसा ही हो जाएगा। विश्वास है, ये नुस्खा आजमा कर देखेंगे। दोस्तों, क्या क्या लेना है उसके लिए? पहला लेना है कुलंजन जड़ी। अच्छे से सुनिएगा, मुझे ज़्यादा एडिटिंग वगैरह करने नहीं आता, तो मैं ऐसे ही बता देता हूँ। कुलंजन जड़ी पहला लिखिए, कुलंजन जड़ी। दूसरा है अजवाइन। तीसरा लीजिएगा मुलेठी। चौथा है सौंठ। कितना कितना मात्रा में लीजिएगा? कुलंजन जड़ी 100 ग्राम, अजवाइन लेना है 100 ग्राम, मुलेठी लीजिएगा 100 ग्राम, सौंठ पाउडर लेना है ना, सौंठ का जो सौंठ ले लीजिएगा, सौंठ लेना है 100 ग्राम। इन सभी को अच्छे से पाउडर करके चूर्ण बना ले बढ़िया से, और आधी आधी चम्मच सुबह शाम, खाना खाने के आधा घंटा बाद गुनगुना पानी से ले लें। आप देखना 2 से 4 दिनों में आपका जो परेशानी है बिल्कुल ठीक होना शुरू हो जाएगा। बहुत बढ़िया रिजल्ट है इसका। मैंने लोगों को बताया है, बहुत लोगों को अभी तक बताया है, ठीक हो गए हैं। अभी अभी मैं वीडियो बनाना शुरू किया हूँ। आशा करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। जय हिंद दोस्तों।